हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंडियन मेडिकल नॉलेज। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं डाबर हनी टच सिरप के बारे में, जो कि हर्बल खांसी की औषधि है, खांसी की सिरप है। बहुत ही फास्ट जल्द आराम मिलता है इसको पीने के बाद, और बिना सुलाने वाला फार्मूला। बहुत से आप देखे होंगे कि कफ सिरप के अंदर ऐसे इंग्रेडिएंट एपीआई होते हैं जो कि थोड़ा सा नींद आने लगती है। तो ये डाबर हनी टच के अंदर ये प्रमाणित है, और ये दावा कर रहा है कंपनी कि इस बिना सुलाने वाला फार्मूला है, और ये हनी युक्त के साथ आयुर्वेदिक सिरप है। इसकी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ठीक है, ये प्योर हरी आयुर्वेदिक सिरप है, जो कि तुलसी मुलेठी, ठीक है, तुलसी मुलेठी और बनफशा के गुणकारी तत्व के साथ ये तैयार किया गया है, जो कि बहुत ही अच्छा ये काम करता है। ठीक है, इसकी एमआरपी 170 रुपये है।